तो ये है मेरा आज का सेकंड मिनी व्लॉग। कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज आ चुकी हूँ, मैंने आपको बता ही दिया था, फिर मैं शिमला आई हूँ तो मैं कुछ बार और बता देती हूँ। तो यहाँ पे अभी देखिए आपको हेवन दिखेगी, देखिए यहाँ पे उसका पेड़ लगा है। और ये है मेरा भाई, ये देखो। यहाँ पे उसका पेड़ लगा है। पेड़ का ये एप्पल ट्री है। अभी देखिए यहाँ पे यहाँ पे भी सुंदर एक एप्पल सुंदर। ट्री है। तो यहाँ पे एक रोज़ भी मैं आपको दिखा देती हूँ, बहुत सुंदर व्यू है यहाँ पे। और ऊपर जाने का रास्ता, ऊपर रेस्टोरेंट है खाने पीने के लिए, और यहाँ पे हमारा रूम है। और यहाँ पे नीचे ये फ्लावर है, बहुत सुंदर सुंदर है यहाँ पे। और नीचे भी अभी चलो चलते हैं हम लोग। यहाँ पे ही लगे हुए हैं। बाय, मैं मिलेंगे आपको थर्ड